ବାସୁଦେବପୁର ଧାମରାର ପୁରୁଣା ଷ୍ଟେଟ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ନିକଟରେ ଟ୍ରକ୍ ଧକ୍କାରେ ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ଶିଶୁ ମୃତ ବାପା ଗୁରୁତର ଅବସ୍ଥାରେ ବାସୁଦେବପୁର ଡାକ୍ତରଖାନାରେ ଭର୍ତ୍ତି। ଏହି ଘଟଣା ଘଟିଛି ଭଦ୍ରକ ଜିଲ୍ଲା ବାସୁଦେବପୁର ପୁରୁଣା ଷ୍ଟେଟ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ନିକଟରେ। ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ କସିଆ ଗ୍ରାମରୁ 2 ବର୍ଷର ଶିଶୁପୁତ୍ରକୁ ଜ୍ୱର ହୋଇଥିବାରୁ ବାପା ଦୀପକ ମଣ୍ଡଳ ଓ ମାଙ୍କ ସହିତ ବାସୁଦେବପୁର ଡାକ୍ତରଖାନାକୁ ଆସୁଥିବା ସମୟରେ ଡାକ୍ତରଖାନାକୁ 50 ମିଟର ଦୂରରେ ଘଟିଥିଲା ଅଘଟଣ। ବାଇକ୍କୁ ପଛପଟରୁ ପିଟିଥିଲା ଟ୍ରକ୍। ଶିଶୁର ଖଣ୍ଡ ବିଖଣ୍ଡିତ ଶରୀର ଚତୁଃପାର୍ଶ୍ୱକୁ ଛିଟିକି ପଡ଼ିଥିଲା। ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ସ୍ଥାନୀୟ ଜନସାଧାରଣ ଟାୟାର ଚାଲି ରାସ୍ତା ଅବରୋଧ କରିଛନ୍ତି। ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ପୋଲିସ ପହଞ୍ଚି ଲୋକମାନଙ୍କୁ ବୁଝାସୁଝା କରୁଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। परिचय जयप्रकाश मल्लिक भारतीय जनता पार्टी जिला कोषाध्यक्ष। आज जो ये बस कौन बस अल्प कई घंटा भितर गोटे कोमलवती शिशुर सड़क दुर्घटना मृत्यु होता विरोध करके बसु। आमर उद्देश्य रोचे बहुत दुर्घटना घटू बागदेवपुर प्रशासन केतटा जीवन गलापर सचेतन हम आम से आपण माध्यम दाबी जनाई चाहूँ। बागदेवपुर विधायक बागदेवपुर चेयरमैन बागदेवपुर एमपी समस्त केत लोक जीवन सहित खेलें कौन बागदेवपुर पौरपालिका बर्तमान 3टी जिलार मुख्य बड़ स्वास्थ्य केन्द्र अच्छे सब डिपेंड कर बागदेवपुर मानने पौरपालिका दीर्घ 9 वर्ष है कम्प्लीट है बहुत मौलिक समस्या प्रथम समस्याटा रोचे कि ट्राफिक समस्या जेहेतु आगे आम गोटे रोड था भल था गाड़ी स्लो था 2टा रोड स्टेट हाईवे है गाड़ी तो द्रुत गति जाऊँगी तार कौन समाधान हो पारना एवं गाड़ी आईरन बुझे ट्रक किसी निर्दिष्ट लोक लाभवान होती किसी आईरन बुझे ट्रक बेपर गाड़ी चलाने आगे स्पीड जाऊँगी या दुर्घटना बेस सम्मुखीन होमर दाबी रोला अतीत पिला मृत्यु आम दाबी रखिलु मातृ मठ मृत्यु मंदारी पुल पर्यंत तार एक हेवी जान रास्ता पाखे रही पार ना ट्राफिक समस्या के समाधान है ना आम बर्तमान आपण मान मध्यम दाबी रखुचु नो एंट्री हो सका 9 ରୁ दिन 11 सन्ध्या 5 ରୁ अपराह 8टा पर्यंत नो एंट्री जोन है आम आपातत बाध्य आसी सुरक्षित रहू और स्पीड लिमिट और सब ट्रक एसोसिएशन भाई मानक अनुरोध कराने मार्केट पूरे जावाई एक निर्दिष्ट नियम करूँ ट्रक वाला एसोसिएशन माध्यम गोटे नियम पास करा स्लो करा मुख्य दाबी ट्राफिक समस्या और नो एंट्रीटा हूँ मुख्य दुनिया देखा चलीगला माँ बाप मन में कौन बीतुत बर्तमान परिवार उपयुक्त न्याय क्षतिपूरण दाबी आप माध्यम आपन परिचय आज जो आंदोलन रास्ता रोक चलती कौन रास्ता रोक दीर्घ दिन हम ये समस्या बासुदेवपुर लगी रही जहाँ प्रथम थर नुहे बारंबार ये दुर्घटना घटुची। आज एक छोट छुआ कोमलवती शिशुटी जीवन से किसी जानी ना तार आज मानने दुर्घटना मृत्यु घटी समस्या प्रशासन तो मुख्यतर दायी रास्तार प्रशस्तीकरण ठीक भाव में हो पारे संपूर्ण मानने कम्प्लीट हवा कथा जहाँ दीर्घ 3 वर्ष ऊर्ध समय हम चलते समाप्त हो पारे सहित आईरन बोझे ट्रक द्रुत गति जावासा करुच्ची आग थर जो दुर्घटना घटी आम एमती दाबी रखिलु नो एंट्री जोन करा जाऊ नो एंट्री जोन सहित विभिन्न प्रकार समस्या जो अच्छी बासुदेवपुर प्रशस्तीकरण जो रास्ता अच्छी करा जाऊ नो पार्किंग जोन कहारी दृष्टि ना स्थानीय विधायक अच्छी ना प्रशासन अच्छी ना तहसिलदार ना कलेक्टर कई भी शुणुना तेणु आम दाबी रखीचु तुरंत ये समस्या को समाधान करा जाओ रास्ता प्रशस्तीकरण करा जाओ नो एंट्री जोन करा जाओ सहित जो पिलाटीर मृत्यु होती परिवार को माने उपयुक्त क्षतिपूरण दि जाऊ सहित जी हो पारुची माने बासुदेवपुर मार्केट को ये गोटे बाईपास रोड करा जाऊ स्कूल समय और संध्या समय मुख्यतः नो एंट्री जोन करा जाऊ यह आमर मुख्यतः।